अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल जमशेद ब्लॉग। मैं अभी स्नो साफ़ कर रहा था। मैं क्या चला आप लोगों को दिखाएं। असल में स्नो स्टॉर्म आया हुआ है एरिस। काफ़ी ज़्यादा स्नो हो चुके हैं, पहले भी एक दफ़ा कर चुका हूँ और दोबारा कर रहा हूँ। और अभी मेरे स्नो ब्लोअर को थोड़ा सा मसला हो गया था, वो सही तरह चल नहीं रहा था, तो आई वाज ट्राइंग टू फिक्स दैट एज वेल। सो ये है कि मैं अभी भी स्नो साफ़ करने, इसलिए मैंने अपनी साइड साफ़ कर ली है। आई वॉज एक्चुअली थिंकिंग मैं अपनी नेबर्स की भी साफ़ जो साइड है वो भी साफ़ कर दूं, क्योंकि वो घर पे है नहीं। एंड बाय द टाइम दे गोना कम अप देयर इज गोना बी लॉट ऑफ स्नो बिल्ड अप। सो दैट्स व्हाट आई वाज गोना डू नाउ, कि मैं अपनी नेबर्स का ड्राइवर भी है वो भी साफ़ कर दूं, क्योंकि अदरवाइज़ दे गोना हैव अ प्रॉब्लम एक्चुअली लेटर ऑन। फिर ये मैंने अपनी नेबर के भी ड्राइवर साफ़ कर दिया। अब जो है वो बस अंदर जा रहा हूँ मैं, क्योंकि स्नो जो है वो हैवी होती जा रही है। मतलब ये कि वेट में ज़्यादा होती जा रही है, तो उसको साफ़ करना मुश्किल होता जा रहा है। जब स्नो गीली होती है तो उसमें वेट ज़्यादा होता है, तो उससे ज़्यादा साफ़ नहीं होती। सो व्हाटएवर आई वाज एबल टू डन, मैंने वो कर लिया। और अब ये है कि दैट्स ऑल फॉर द बस। असल में मेरा स्नो ब्लोअर इसलिए नहीं चल रहा क्योंकि स्नो थोड़ी सी वेट हो गई हुई है, हैवी स्नो हो गई हुई है, तो उससे अंदर जाके वो स्टक हो जाती है। दैट्स व्हाई आई एम नॉट एबल टू प्रॉपर्ली यूज़ माई स्नो ब्लोअर। चलो व्यूअर्स, मिलते हैं अगले व्लॉग में। मैंने आपको दिखाना था जब यहाँ पे स्नो स्टॉर्म वगैरह आते हैं कनाडा के अंदर, तो फिर हम यहाँ पे कैसे जो है अपनी लाइफ को कंटिन्यू रखते हैं। और इसी वजह से मैंने ये वीडियो शूट की कि आपको दिखाएं कि जब स्नो स्टॉर्म आते हैं तो फिर क्या होता है। तो दैट्स आवर लाइफ इन विंटर, कि हमें स्नो साफ़ करनी पड़ती है ड्राइवे से, गाड़ियों से। और इस वक्त आप ये देख लें कि जो हाल है सड़कों का वो आपके सामने है। और ये आप स्नो की अमाउंट देख सकते हैं कि पहाड़ियाँ बनना शुरू हो चुकी हुई हैं। सो ये है जी कैनेडियन विंटर। वेलकम टू कैनेडियन विंटर वंडरलैंड। ओके, अगर आप तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं, उसको कमेंट करें, मेरी वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।